हेलो एवरीवन, मैं डॉक्टर श्वेता। अगर आपको बार-बार खाँसी, गले में इरिटेशन या कमज़ोरी की शिकायत आती है या रेस्पिरेटरी कंप्लेंट्स हैं, कफ इरिटेशन होते हैं, थ्रोट इरिटेशंस होते हैं, कफ की प्रॉब्लम्स आती हैं, वो सब कंडीशन के लिए होम्योपैथिक मेडिसिन है फास्फोरस बहुत इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। इसे आप 2 ड्रॉप 3 टाइम्स ले सकते हैं। अगर खाँसी लंबे समय तक रहती है, साँस लेने में प्रॉब्लम्स आते हैं, तेज़ फीवर होते हैं या फिर सिम्पटम्स बढ़ रहे हैं, तो किसी क्वालिफाइड डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। थैंक यू।